तो ये है गाड़ी का EGR, जिसे आप एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन के नाम से भी जानते होंगे। और इस सेंसर का काम होता है कि जो गैसेस, मतलब जो पेट्रोल आपकी गाड़ी का बर्न नहीं हुआ, नहीं जला, बर्निंग सिस्टम के दौरान अगर नहीं जला, तो इसका काम होता है उसको दोबारा लेके आना और दोबारा उसको बर्निंग करवानी और दोबारा निकाल देना सिलेंसर के जरिए बाहर। आपकी गाड़ी के अगर सिलेंसर के अंदर से ब्लैक स्मोक आ रहा है, आपकी गाड़ी के अगर सिलेंसर ब्लैक हो रहा है, तो इस सूरत में कुछ सेंसर ऐसे हैं जिनमें EGR का भी एक नाम आता है, एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन। इसको भी आपको साफ करना पड़ेगा। इसके अंदर एक वॉल होता है, अगर वो वॉल, जैसा कि इंजन के अंदर वॉल लीकेज हो जाए तो इंजन मिसिंग करना शुरू हो जाता है, सेम इसी तरह EGR एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन का भी एक वॉल होता है इसके अंदर। अगर वो वॉल काम ना करे तो इस तरह आपकी गाड़ी के अंदर जो है वो ब्लैक स्मोक और इसके अलावा मिसिंग का इशू आ सकता है। तो लिहाजा आपने इसको साफ करवाना है अच्छे तरीके से और आपने लगा देना है। अल शरीफ ऑटो केयर, EFA इलेक्शन एंड कार।